जो भूख लगने पर एक मेंढक, मछली, बतख, कछुआ, कबूतर, कुत्ता, बिल्ली, भालू, गधा, कंगारू, यहाँ तक कि एक इंसान को भी खा जाए अगर इसका बस चले तो। दरअसल ये है पेलिकन, जिनकी चोंच के नीचे एक थैली होती है जिससे ये आमतौर पर तो मछलियाँ पकड़कर ही खाते हैं, लेकिन ज्यादातर न खाने वाली चीजों पर भी मुंह मारते रहते हैं। दरअसल इस प्रजाति के खून के अंदर एक अलग ही चुल है कि इन्हें सब कुछ खाना है, भले ही फिर उसका अंजाम मौत क्यों न हो। जैसे ये एक भालू के बच्चे को खाने की कोशिश कर रहा है, जबकि इसे पता है कि ये बच्चा इसकी फाड़ कर रख सकता है, लेकिन फिर भी ये नहीं मानेगा और अगली बार इससे भी बड़े शिकार की कोशिश करेगा। हाँ तो तब हो गई जब इसने अपना मुंह खोला एक जिराफ को खाने के लिए।